हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल विजय एजुकेशन हब ट्रस्ट। जैसा कि आप सभी लोग देख रहे हैं कि आज हम जो ज़रूरतमंद बच्चे हैं, ज़रूरतमंद लोग हैं, उन्हें अपनी संस्था के द्वारा कपड़े, जूते, सर्दी से जो बचाव के लिए जो भी सामान है वो हम डिस्ट्रीब्यूट करने आए हैं। ये हम प्रोग्राम प्रति वर्ष सर्दियाँ आने से पहले करते हैं। यह जो कार्य है, यह हम विजय एजुकेशन हब ट्रस्ट के जो सदस्य हैं, शिवांगी जी, कंचन जी, मीना जी आदि ने मिलकर इसे संपूर्ण किया है। इसी प्रकार से यदि आप और कोई भी आके इन कार्यक्रमों में सहयोग करना चाहते हैं, अपना पार्टिसिपेशन करना चाहते हैं, तो आके हमसे संपर्क करिए। और किसी के पास जो एक्स्ट्रा कुछ भी चीज़ें हैं जो हम गरीबों तक पहुंचा सकें, हमसे संपर्क करिए कि हम इनकी अधिक से अधिक मदद कर पाएँ। धन्यवाद।